and founder पाकिस्तान एग्रीकल्चर फाउंडेशन। पाकिस्तान एग्रीकल्चर फाउंडेशन का मकसद पाकिस्तान में बर्ड्स डाइवर्सिटी और बायोडाइवर्सिटी और जो बायो इकोनॉमिक्स है उसको बैलेंस करना। इसमें रहते हुए हमने माशाल्लाह बाजगर्स और कैनरीज एग्जीबिशन तो माशाल्लाह आप लोग यहाँ देख रहे हैं इसका इनेकाद किया। इस कॉन्फ्रेंस का मकसद लोगों तक वो नॉलेज पहुँचाना है अपने इंटरनेशनल जजेस के थ्रू कि मैसेज पे, यानी जो हम रिसर्च वर्क कर रहे हैं, जो तहकीक कर रहे हैं वो पूरी दुनिया में, यानी उनको पता चले कि पाकिस्तान में ये स्ट्रेंथ मौजूद है। इस किस्म की स्पैरोज स्पेशलाइज कैनरीज मौजूद हैं जो कि इंटरनेशनल जजिंग के स्टैंडर्ड्स के मुताबिक पूरी उतरती हैं और इंटरनेशनली कम्पीट करती हैं। और ये दोनों के दोनों जजेस माशाल्लाह रॉल्फ ऑम्थर और डैनियल ऑम्थर जर्मनी से आए थे और कैनरीज का ओल्डेस्ट जज है ये और 72 से जजिंग कर रहे हैं और पाकिस्तान में फर्स्ट टाइम मसला है। दैट्स अ ग्रेट ऑनर फॉर ऑल ऑफ अस। दूसरा बाजगर्स के जज हैं और DSV जैसे ऑर्गेनाइजेशन जो टॉप ऑर्गेनाइजेशन है जर्मनी का, वहाँ से आए हैं। एजैक को एफिलिएट करते हैं, वो वहाँ से आए हैं। और आप हम सब के लिए ताकि एक तालीम का वो नशिस्त, तालीम का एक वो पहलू जिसके अंदर मैं समझता हूँ कि रिसर्च अकेडमीज का होना, बायोलॉजिकल इंस्टीट्यूट्स का होना वो साबित करता है कि हम इंशाल्लाह आगे रहेंगे। और मैं समझता हूँ कि हमारे पास जितने भी स्पीशीज़ हैं यहाँ पर वो किसी तौर कम नहीं है। और मुझे खुशी है कि नेशनल म्यूजियम ऑफ पाकिस्तान और मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर, टूरिज़म और एंटीक्स जो गवर्नमेंट ऑफ सेंथ के अंदर में मिनिस्टर साहब ने जो हमें हेल्प किया उनके मशहूर हैं। और नेशनल म्यूजियम ऑफ पाकिस्तान के जो डायरेक्टर हैं शाह साहब, उनकी भी हम मशहूर हैं। आप सबके तहे दिल से मशहूर हैं क्योंकि मीडिया की कवरेज के बगैर या इंफॉर्मेशन का पास आउट होना वो मैं समझता हूँ इस मोड ऑफ कॉन्फ्रेंस के पार्ट है। और आप हम सब मिलकर पूरे पाकिस्तान को पूरी दुनिया में रोशनास करा सकते हैं। और इस किस्म के ये बता बहुत अच्छा क्वेश्चन है। मैं इस पे बड़े वसूख के साथ कह सकता हूँ कि पाकिस्तान एग्रीकल्चर फाउंडेशन टॉप 13 यानी डिविजन्स में हेड करती है। उसमें फिंच एंड स्पैरोज भी हैं, उसमें कैनरीज भी हैं, उसमें बाजिगर्स भी हैं, उसमें कॉकटेल्स भी हैं, उसमें मेकाउस भी हैं, उसमें ग्रास पैराकीट्स भी हैं, उसमें वाटरफॉल्स भी हैं, उसमें पोल्ट्री भी, फैंसी पोल्ट्री, और इसमें कुछ रेप्टाइल्स के डिविजन भी हैं, इसमें कुछ एक्वा साइंसेस दैट मीन के फिशरीज इसमें वो इन्वॉल्व है। ये हाईटेक डिपार्टमेंट है। पाकिस्तान एग्रीकल्चर फाउंडेशन लाइव स्टॉक मिनिस्ट्री को ये असिस्टेंस देना चाहती है कि सिर्फ लाइव स्टॉक जो है वो एक डंगर या एक जानवर नहीं है। इस किस्म का जो मिनिएचर यानी जो इस किस्म का असासा हमारे पास है और जो हमारे पूरे मुल्क से जो एक्सपोर्ट हम कर रहे हैं और जो हम हैवली जो इम्पोर्ट करते हैं, इसके अंदर हम कुछ बैलेंसिंग यानी कुछ कर सकें और इससे हम ज़रा मुबादला कमा सकते हैं। जो हमारा ट्रेड कमीशन है, जो हमारे यानी जो बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट्स हैं, और सिंध बोर्ड इन्वेस्टमेंट का मैं यहाँ जिक्र करना चाहूँगा, सिंध डेवलपमेंट फाइनेंशियल यानी इंस्टीट्यूट्स के यानी जिक्र करना चाहूँगा, जिनके बदौलत LDFA जो हो रहे हैं लाइव स्टॉक बिगेस्ट एग्जीबिशन यहाँ जो हो रहे हैं पाकिस्तान में, उसको भी पाकिस्तान एग्रीकल्चर फाउंडेशन भी बैकअप करता है। और वो माशाल्लाह सिंध और बलूचिस्तान और सिंध के अंदर वो ताकत मौजूद है जानवरों में और परिंदों में कि हम सारी दुनिया में अपना लम्हा बनवा सकें। कोई और क्वेश्चन? थैंक यू।